हेलो सभी को। आज मेरा ऑर्डर आ चुका है। मैंने मंगाया था अपना कॉलर माइक। मतलब ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, बट हाँ मेरे लिए तो भाई अभी के लिए बहुत है। तो स्टार्टिंग है, तो देखते हैं फिर धीरे धीरे अच्छे क्वालिटीज़ के और एक्सपेंसिव मंगा लूँगी मैं। अभी पहले फ़िलहाल इसको अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं कैसा है, फिर ट्राई भी करते हैं, क्या पता अच्छा निकले। मैं भी थिंक सो, तो अच्छे निकलना चाहिए। अरे यार, तो ये मैंने खोला, बहुत छोटू सा है। वाह, केस के साथ है, केस भी मिला है, काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। तो देखते हैं कैसा है। ये जिप लगी है इसमें। आई डोंट थिंक सो ये मैनुअल है। थैंक यू, सॉरी। ये है हमारा कॉलर माइक। इसे हम खोलते हैं। अच्छी खासी लेंथ है, मतलब हाँ बहुत ज़्यादा तो वैसे भी नहीं कर सकते। ट्राई करके देखते हैं एक बारी। ये मैंने खोल लिया है। भगवान करे ये अच्छा हो बस। इसको कुछ इस तरह यहाँ, सॉरी, ऐसे यहाँ लगाना है। तो बहुत ज़्यादा गिर रहा है। अच्छा, यहाँ लगाता हूँ ऊपर थोड़ा। ये लगा लिया। बहुत ज़्यादा ऊपर है क्या? गॉड, बहुत डर सा लग रहा है। ख़राब हो गया ना भाई साहब, बहुत बुरा लगेगा। अब मैं इसे फ़ोन में कनेक्ट करती हूँ, फिर आवाज़ सुनते कैसी आती है। ये मैंने कनेक्ट तो कर लिया है। हेलो, आवाज़ आ रही है क्या? कैसी आवाज़ आएगी अब? आप ही लोग बताएं कि कैसी आवाज़ आ रही है। तो ये था मेरा कॉलर माइक, और अगर अच्छा है गॉड नोज़, बट मैं खुश हूँ इसके लिए। तो प्लीज़ आप लोग भी ये ले सकते हैं। ये मैंने मीशो से मंगाया था, 200 का पड़ा था मुझे ये। तो आप लोग भी मंगा सकते हैं। वैसे तो ये ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, बट अगली बार मैं ट्राई करूँगी कि अच्छा क्वालिटी मंगाऊँ। थैंक यू सो मच। और मेरे चैनल को प्लीज़ शेयर करिए और सब्सक्राइब तो ज़रूर कर दीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच।